सुल्तान अब्दुल हमीद का शुरू किया हुआ रेलवे प्रोजेक्ट अब फिर से जिंदा होने जा रहा है। उस दौर की हेजाज रेलवे दमिश्क से मदीना तक पहुंचती थी, लेकिन मक्का तक कभी पूरी नहीं हो सकी और बाद में जंगों की वजह से इसका बड़ा हिस्सा खराब हो गया। अब नया प्लान इस्तांबुल से शुरू होकर तुर्की, सीरिया, जॉर्डन और सऊदी अरब में दाखिल होकर मदीना होते हुए मक्का तक 3000 किलोमीटर लंबा रेलवे नेटवर्क बनाने का है। इस मेगा प्रोजेक्ट पर करीब 15 से 60 अरब डॉलर खर्च हो सकते हैं। फिलहाल 2026 में सिर्फ स्टडी और प्लानिंग चल रही है और अगर सब कुछ ठीक रहा तो इसे पूरा होने में 10 से 15 साल लग सकते हैं, जिससे हज और उम्रा का सफर काफी आसान हो जाएगा।